नमस्कार आज्ञा। भयंकर काशरू रक्षा पाई किसी घरोई उपाय विषय जानतु। शरीर पाई काश हेबा केवल क्षतिकारक नुहे, यह लाभप्रद मध्य अटे। काश शरीर पाई एक रक्षात्मक प्रणाली अटे। यह श्वासनली रे प्रवेश करिथिबा धूली धुआं एवं कफ को सफा करिबारे काम करे। किंतु जेतेबेले शरीर रे प्रकोपित कफर असंतुलन कारणरू काश लगातार हुए, यार चिकित्सा करने आवश्यक हुए। काश रोगर उपचार करने पूर्वर यार प्रकार भेद को जानिबा दरकार। काश दुई प्रकार हुए, शुखिला काश, कफयुक्त काश। ड्राई कफ, वेट कफ। तेज काश एक्यूट कफ, यह अल्प समय पाई हुए। यह श्वासनली रे संक्रमण कारणरू हुए, फ्लू किंबा थंडा लागिबा कारणरू हुए। पुराना काश क्रोनिक कफ लगातार 6 ରୁ 8 सप्ताह काश हेउथिले यह एलर्जी की रिनिटिस, टीबी किंबा लंग्स कैंसर एवं लंग इन्फेक्शन कारणरू होई पारे। शुखिला काशर किछि कारण, नाक एवं गलारे कौनसी बाहर पदार्थ जाई एलर्जी जोगे काश हुए। प्रदूषण युक्त वातावरण रे धूली माटी धुआं कौनसी केमिकल रो गंध जोगु शुखिला काश हुए। टीबी एवं दमा रोग हेले मध्य शुखिला काश हुए। फुसफुस रे इन्फेक्शन किंबा कैंसर कारणरू मध्य शुखिला काश हुए। कुकुर काश हुपिंग कफ, यही रोग जीवाणु संक्रमण कारणरू हुए। यही काश पिलामानंकु अधिक हुए। यही काश रोगी काशिले अन्य व्यक्ति मध्य संक्रमित होइथांती। शुखिला काश पाई घरोई उपचार तुलसी पत्र रस, अदा रस एवं महू मिसाई सेवन करंतु। यही औषधि खाई किछि समय पानी पियंतु नाही, शुखिला काश कम हेबो। हलदी रे एंटीबैक्टेरियल, एंटीवायरल एवं एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण मिले, यह संक्रमण रक्षा करे। गोटे चामच हलदी एवं गोटे चामच जुआणी 1 ग्लास पानी रे सिजाई अधा रहिले अधा चामच महू मिसाई सेवन करंतु, शुखिला काश कम हेबो। अदा रसरे महू मिसाई चाटिले शुखिला काश कम हुए। डालिम रस गरम करी पीले शुखिला काश शीघ्र कम हुए। कफयुक्त काश विषय जानतु। सोरिष मंजी गोटे चामच 1 ग्लास पानी रे सिजाई अधा रहिले याकू पियंतु। सोरिष मंजी रे थिबा सल्फर बसी जाइथिबा कफ को तरलाई बाहर करिवारे सहाय्य करे। नाली चा तैयारी करी एथिरे गोलमरीच पाउडर, 2टी लवंग एवं महू मिसाई सेवन करंतु। बंद नाक खोलीजिब एवं कफ काश कम हेबो। आधा ग्राम जास्टी मधु, मुलेठी भी कहती, 1 ग्राम डालचीनी पाउडर एवं 1 चामच महू मिसाई चाटी करी खांतु। कफ सिरप तैयारी करी घरे रखंतु, आवश्यक समय रे याकू व्यवहार करंतु। पानी 4 कप 3-4 खंड अदा को बाटी करी पानी रे पकांतु। शुखिला पिपरमेंट गोटे चामच, ये सब को सिजाई अधा रहिले छाणी करी एथिरे 1 कप महू मिसाई बोतल रे भरी रखंतु। यही सिरप गोटे चामच करी दिन रे 3 थर सेवन करंतु। जदि काशिबा समय रे बांती हेउताए किंबा रक्त आसे, तेबे तुरंत डाक्तर परामर्श करवा उचित, कारण यह टीबी किंबा लंग कैंसर लक्षण होई पारे। धन्यवाद।